खर्राटे होंगे हमेशा के लिए दूर। खर्राटे की समस्या को दूर करने के लिए घरेलू उपाय। खर्राटे की समस्या को दूर करने के लिए घरेलू उपाय। नंबर 1, पुदीना। आप अगर पुदीना का तेल गुनगुने पानी में डालकर गरारा करें तो कुछ ही दिनों में खर्राटे की समस्या दूर हो जा सकती है। इसके अलावा अगर आप गुनगुने पानी में पुदीना का पत्ता उबालें और उसे पिएं तो इससे भी खर्राटे की दिक्कत धीरे धीरे खत्म हो सकती है। नंबर 2, दालचीनी। आप 1 गिलास गुनगुना पानी लें और इसमें 2 से 3 चम्मच दालचीनी का पाउडर मिलाएं। अब इसे पी लें। ऐसा कुछ दिन लगातार करें, अंतर महसूस होगा। नंबर 3, लहसुन। आप लहसुन की 1 कली रात में सोने से पहले गुनगुने पानी के साथ निगल लें। आपको खर्राटे से राहत मिलेगी। नंबर 4, जैतून तेल। जैतून के तेल को नाक में डालने से सांस लेने में आने वाली समस्या दूर हो जाती है। हर रात सोने से पहले जैतून तेल की कुछ बूंदें नाक में डाल लेनी चाहिए। इससे धीरे धीरे खर्राटे की परेशानी भी दूर हो जाती है। नंबर 5, देसी घी। देसी घी के माध्यम से भी आप खर्राटे की समस्या को दूर कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले देसी घी को हल्का गर्म करना होगा। इसके बाद घी की कुछ बूंदों को नाक में डालने से खर्राटे की समस्या दूर हो जाती है। नंबर 6, हल्दी। हल्दी के प्रयोग से नाक को साफ किया जा सकता है। इससे सांस लेने में आसानी मिलती है। रोज रात को सोने से पहले 1 चम्मच हल्दी को गर्म दूध में पकाकर पिएं। आपको ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ आप ज़रूर बताइएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।